नमस्कार दोस्तों, मैं विनीत शर्मा एक बार फिर से टुचार्ज ऑटोमोबाइल्स में आपका स्वागत करता हूं। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं न्यू लॉन्च हुंडई सेंट्रो के बारे में। जी हां, वही टॉल बॉय डिजाइन जो कि हुंडई सेंट्रो में आता था अब वापस से आ गया है एक नए फॉर्म में। 23 अक्टूबर 2018 पे इस पे लॉन्चिंग यानी कि आज के दिन इसकी लॉन्चिंग हो चुकी है। आज के इस वीडियो में हम जल्दी जल्दी बात करने वाले हैं इसके प्राइस, वेरिएंट्स, की फीचर्स, इंजन, कुछ स्टैंडर्ड चीजें जो कि अक्रॉस वेरिएंट्स आपको मिल जाएगी और कलर्स, इन सब के बारे में। तो चलिए करते हैं शुरुआत। हुंडई ने सेंट्रो को काफी कॉम्पिटिटिवली प्राइस किया है। इसके 5 वेरिएंट्स डिलाइट, एरा, मैग्ना, स्पोर्ट्स और एस्टा, इनको इस तरह से इन्होंने बाइफिकेट किया है, इस तरह से इन्होंने प्राइस वाइज प्रेजेंट किया है कि ये अपने सेगमेंट की सभी गाड़ियां जैसे कि सिलेरियो, डेटसॉन या कोई भी और कंपटीशन को तो टैकल कर ही सके, एक सेगमेंट अबाउ जाके प्राइस वाइज उनको काफी तगड़ा कंपटीशन दे सके। आइए देख लेते हैं इनका वेरिएंट वाइज प्राइसिंग क्या रहेगा। नई सेंट्रो में एज ए फ्यूल हमें पेट्रोल मिलता है और साथ में एएमटी का ऑप्शन भी मिलता है। सीएनजी भी आपको एक ऑप्शन के फॉर्म में कंपनी फिटेड मिल जाती है। बेस वेरिएंट है डिलाइट जो कि 3,89,900 से स्टार्ट करता है और टॉप एंड एस्टा 5,45,900 का आ रहा है। यहां पे हुंडई ने वन इंडिया वन प्राइस के कॉन्सेप्ट को भी यूज किया है जो कि काफी अच्छी बात है। साथ ही में जो एएमटी ट्रांसमिशन है वो सिर्फ आपको मैग्ना और स्पोर्ट्स इन दो वेरिएंट्स में ही मिलेगा। 5,18,900 में आपको मैग्ना मिलता है और स्पोर्ट्स 5,46,900 पे मिल जाता है। सीएनजी पे मूव करते हैं तो वो भी आपको मैग्ना और स्पोर्ट्स इन्हीं दो वेरिएंट से मिलेगा, 5,23,900 और 5,64,900। यहां पे अगेन ये प्राइसिंग स्ट्रेटेजी काफी इंटरेस्टिंग यूज करी है इन्होंने। मैग्ना और स्पोर्ट्स के अंदर इन्होंने आपको एएमटी दिया लेकिन टॉप एंड एस्टा में नहीं दिया है, ताकि इसका जो टॉप वेरिएंट का प्राइस है वो किसी तरह से आप हुंडई इसको रोक के रख सके कि यार एक पर्टिकुलर रेंज के बाहर नहीं जाए। जिन लोगों को एएमटी चाहिए उनको मैग्ना या स्पोर्ट्स से संतोष करना पड़ेगा। उनको स्पोर्ट्स के अंदर रिवर्स कैमरा, सेंसर्स वो नहीं मिलेगा, बट उसके अलावा काफी अच्छे फीचर्स मिल जाएंगे जो कि बेसिक सारे इंपॉर्टेंट फीचर्स है। कौन से वेरिएंट में क्या खास बात रही, कौन से वेरिएंट के अंदर कौन सा फीचर छुपा हुआ होगा जो आपके मतलब का हो सकता है, यानी हर वेरिएंट का एक फीचर वाइज ब्रेकअप मैं आपके साथ आज दिन के अंत तक शेयर कर दूंगा, ताकि आप अपने हिसाब से तय कर सकेंगे कि आपके लिए कौन सा वेरिएंट सही रहेगा। आइए अब बात कर लेते हैं गाड़ी के इंजन के बारे में। 1100 एग्जैक्टली बात करें तो 1086 सीसी वाले यानी कि 1.1 लीटर के इस इंजन के अंदर, जो कि 4 सिलेंडर वाला इंजन है, आपको 69 पीएस की पावर और 99 एनएम की टॉर्क मिल जाती है पेट्रोल फ्यूल के साथ। अगर आप बात करते हैं सीएनजी की तो वहां पे टॉर्क सेम रहती है 99 एनएम की, लेकिन आपका जो पावर है वो थोड़ा सा कम 59 पीएस का हो जाएगा। पेट्रोल के अंदर आपको 20.3 का माइलेज ये गाड़ी दे देती है और आपको सीएनजी की बात करें तो 30.5 का आपको इंप्रेसिव माइलेज मिल जाता है। नई सेंट्रो के अंदर आपको एबीएस, ईबीडी और ड्राइवर का एयरबैग स्टैंडर्ड मिल रहे हैं अक्रॉस वेरिएंट। तो ये एक अच्छी चीज है जो कि इंडियन कंपनीज अभी कर रही है कि सारे वेरिएंट्स को सेफ्टी के नॉर्म्स के हिसाब से सही बना रही है और हुंडई ने भी इस पे कसर नहीं छोड़ी है। गुड हुंडई दैट यू हैव डन दैट। कार के अंदर 5 स्पीड का एमटी और 5 स्पीड का ही एएमटी ट्रांसमिशन भी आ रहा है। ये फुली ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन नहीं, सेमी ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन यानी ऑटोमेटेड मैनुअल ट्रांसमिशन है, जो कि इस वेरिएंट के अंदर, इस पर्टिकुलर सेगमेंट के अंदर हुंडई ऑफर कर रही है मैनुअल के साथ। तो उसकी सेल्स पे डेफिनेटली एक अच्छा प्रभाव पड़ने वाला है, क्योंकि इस सेगमेंट में बहुत सारे लोग ऐसे आ गए हैं जो कि एएमटी ट्रांसमिशन भी मांगते हैं। इस गाड़ी के साथ आपको 3 साल 1 लाख किलोमीटर की वारंटी भी मिलती है, जो कि आपको 3 साल 1 लाख किलोमीटर के रोड साइड असिस्टेंस के साथ फ्री मिलती है। तो ये भी एक अलग से अच्छा ऑफर दिया है हुंडई ने अपने कस्टमर जो कि उस पर विश्वास करते हैं, उस विश्वास को ही और सॉलिड करने के लिए कि हाँ यार इसके साथ हम इतनी अच्छी वारंटी और रोड साइड असिस्टेंस का भी फीचर दे रहे हैं। अभी तक सेंट्रो के बारे में आपने जो भी जाना, जो भी पढ़ा है, जो भी समझा है या फिर इस वीडियो में जो भी देखा, उसके हिसाब से आपकी राय क्या है सेंट्रो के बारे में? कैसी गाड़ी है ये सेंट्रो और आपको ये अच्छी लगी या बुरी लगी? इंडियन मार्केट के अंदर, इस पर्टिकुलर सेगमेंट के अंदर ये क्या कमाल करने वाली है? अपने व्यू जरूर से मेरे साथ शेयर कीजिए। हुंडई ने सेंट्रो को 7 कलर ऑप्शंस के साथ इंडियन कस्टमर के लिए लॉन्च किया है। तो ये पर्टिकुलर सेगमेंट ऐसा जहां पे कस्टमर्स अलग अलग तरह के कलर्स चाहते हैं और वो सारे ऑप्शंस कस्टमर को यहां पे मिल जाएंगे। अभी लॉन्चिंग से पहले ही जो बुकिंग डेट थी वहां से लेके लॉन्चिंग के बीच में करीब 13 दिन में आपको 23,500 यूनिट्स की बुकिंग देखने को मिल गई थी। तो ये पर्टिकुलर बुकिंग नंबर ये दर्शाता है कस्टमर को ऑलरेडी काफी भरोसा है ब्रांड हुंडई पे और पर्टिकुलर इस सेंट्रो ब्रांड के ऊपर, जिस कारण से
प्राइस रिवील होने से पहले ही उन्होंने काफी सारी बुकिंग्स करा दी है। इसके बारे में डिटेल जानकारी, एक टेस्ट ड्राइव वाला रिव्यू, ये इंजन कैसे काम करता है, उसका एक्चुअल में रेव कैसा है, ये सभी मैं आपके साथ जल्दी शेयर करने वाला हूं। आज का वीडियो आपको बेसिक जानकारी जैसे कि इसकी इंजन, इसका प्राइस, इसके वेरिएंट्स, इनके बारे में बात करने के लिए था। आज के वीडियो में इतना ही। जल्दी फिर मिल रहे हैं सेंट्रो के नए वेरिएंट को और डिटेल से जानने के लिए, समझने के लिए। तब तक सीखते रहिए, सिखाते रहिए। टेक केयर एंड जय हिंद।